और जो जाने रघुपति कृपा तो सपने मोह न होए। बच्चा, भगवान की 3 लीलाएं हैं और ये 3 लीलाएं बराबर चलती रहेंगी, सृजन, पालन और विनाश। समझ रहे? अब इसमें कर्म का प्रधानता लेकर के कुछ न कुछ ऐसी घटनाएं घटती, किसी व्यक्ति विशेष पर तुम उसे कर्म का आरोप देते हैं, लेकिन सार्वजनिक तो फिर भगवान का विधान। भगवान ऐसे विनाश लीला क्यों करते हैं? तो अपने आप से अपने आप का सृजन करते हैं।